मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा सबसे, सोशल मीडिया पे हम भी हैं, हमारा डेली का काम है यार, कभी ये गलत चीज मत करना। मैं आपको एक बड़े भाई के तौर पे मैं आपको एक राय देना चाह रहा हूं, ठीक है। ये बहुत लोगों की आदत है इंस्टाग्राम पे फोटो खींच के रील बनाना, फेसबुक पे, ये सब मत करना। कल ये सब मत करना। ये बेवकूफी बड़े बड़े पत्रकार कर चुके हैं और लोगों को मरवा चुके हैं। वो अपनी टेलीविजन की व्यूअरशिप के लिए मरवा चुके हैं। ऐसा ना हो कि कोई हमारा भाई, छोटा बच्चा या छोटा भाई जो इंस्टाग्राम की रील का बड़ा दीवाना हो, वो वहां पे पूरी कार्रवाई हो और वो उसको लाइव स्ट्रीम कर रहा हो या वहां पे खींच खींच के उसकी रील बना रहा हो, वीडियो बना के। ऐसा गलत काम मत करना। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप पाकिस्तान की मदद कर रहे हैं। कभी मत करना ऐसी चीज। भगवान के लिए जब सिविल डिफेंस वाले कोई भी काम कर रहे हो, चुपचाप फोन अपना साइलेंट पे करो, अपनी जेब में डालो और कार्रवाई करना शुरू कर दो। हर चीज की रील नहीं बनानी होती है। जिंदगी रील नहीं है, वरना भगवान ना करे किसी दिन ऐसा मौका आए तो सच में रील बन जाएगी। राइट? ये मत करना कल। बी वेरी, बिकॉज मैं देखता हूं लोगों को सड़क पे चल रहे हैं। मैं ड्राइव करके ऑफिस आता हूं सुबह, मैं सड़क पे लोग सड़क पार कर रहे हैं, ऐसे फोन देख रहे हैं, सड़क पार करते करते गाड़ी रुक रही है यहां पे। ऐसा कभी मत करना। गाड़ी फिर रुक जाएगी, पर अगर युद्ध के दौरान अगर आपने ये सब काम करा या उसके रिहर्सल के दौरान आपने ये सब काम करा तो बहुत जान और माल का नुकसान हो सकता है।